हेलो मिस प्रियंका जी, आपको कोई कॉल कर रहे हैं, कृपया करके आप अपना कॉल उठाइए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस प्रियंका, कोई आपसे बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको कॉल किया है, जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस प्रियंका जी, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, कृपया करके अपना थोड़ा सा टाइम निकाल कर कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। और जो आप कॉल कर रहे हैं वो आपका गुस्सा हो जाएंगे मिस प्रियंका, इसीलिए जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा।